हेलो गाइस, कैसे आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए पोट्रॉनिक्स का एक नया प्रोडक्ट लेकर आया हूँ। वो है प्योर साउंड वन। 60 वॉट का वायरलेस साउंड बार है ये। और इसकी जो पैकेजिंग है, काफ़ी हार्ड बॉक्स है। और इसको चलिए अभी हम ओपन करते हैं। नॉर्मली सब नाइफ यूज़ करते हैं, हम आरी यूज़ करेंगे। ये देखिए, और थोड़ा ये हार्ड है, एक बार कई बार खुलता नहीं है ये। तो ये देखिए, ये इसमें एक चार्जर है। ये इसका जो चार्जर है, ये 12 वॉट का है, 2 एम्पियर का। इसमें आपको माउंट दिए गए हैं, और मेटल के, प्लास्टिक के नहीं है। नॉर्मली प्लास्टिक के कई बार मिल जाते हैं, इसमें इन्होंने मेटल के दिए हैं। इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको फेंकते हैं। अभी देखते हैं क्या है इसमें, इतना लंबा। काफ़ी लंबा है। इसमें जो दे रखा है, एक तो यूज़र मैनुअल है, वारंटी रजिस्ट्रेशन का पेपर दे रखा है, और एक आरसी केबल दे रखी है। 2 RC कहते हैं इसको। तो ये आप इनका, इसमें जो ऑक्स पोर्ट है, ये कनेक्ट करके आप अपने किसी टीवी या जो भी मीडिया प्लेयर है उसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं। और ये इसमें रिमोट भी दिया हुआ है, जिससे आप इसको वायरलेसली कंट्रोल कर सकते हैं। और सेल भी दिए इन्होंने रिमोट को यूज़ करने के लिए। और ये कीले दे रखी है, जो आपको माउंट के टाइम पे लगाएंगे। और इन्होंने है ना कुछ ये फोन्स भी दिए, कि अगर जैसे आप इसको लगाते हैं तो ये जो है आपका बार, इस पे इसका जो मेटल के जो है वो स्क्रैचेस ना पड़े, तो आपको ये ऐसे करके लगाना है। चलिए, अब ये एक्सेसरीज को छोड़कर बाकी हम इसको ओपन करते हैं कैसे। काफ़ी इन्होंने पैकेजिंग प्रॉपर अच्छी कर रखी है, जिससे ये बैंड वैंड ना हो अंदर। और इस बार इन्होंने बबल रैपिंग नहीं दिया है, तो नहीं तो हम फोड़ते बैठते और हमारा टाइम वेस्ट होता। ये देखिए, काफ़ी ग्लॉसी फिनिश है इसका। ये यहाँ पे इसके और ये जो स्क्रूज दे रखे हैं, ये माउंट करने के लिए जो दे रखे हैं। और ये आपका 60 वॉट का स्पीकर है, और इसका जो डायमेंशंस है वो 750 बाय 81.2 बाय 70.4 mm है। और इसका जो वेट है वो 3.5 kg है। इसकी जो प्लास्टिक क्वालिटी, जैसे अभी मैंने बताया, ये जो आपका ग्लॉसी फिनिश में आता है। और इसके जो पोर्ट्स हैं वो ये है, ये देखिए, एक ऑप्टिकल है, ऑक्स है, यूएसबी है, और डीसी इन। जो डीसी इन मतलब जैसे अभी आपको मैंने बताया था, 12.2 एम्पियर का जो चार्जर है इसका, वो आपका इसमें कनेक्ट होगा। यूएसबी ड्राइव लगा सकते हैं, पेन ड्राइव, ऑक्स के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। एक ऑप्टिकल है। ये ऑप्टिकल क्या चीज़ है, ये आपका जैसे नॉर्मली कुछ स्मार्ट टीवीज होते हैं जिसमें ऑक्स का पॉइंट नहीं होता है, मतलब कि अगर उससे आप साउंड सुन सकते हैं पर किसी ब्लूटूथ स्पीकर को कनेक्ट नहीं कर सकते हैं, तो वो उसके लिए उधर एक ऑप्टिकल का पॉइंट होता है वो। लेकिन उसके लिए आपको ऑप्टिकल की केबल अलग से परचेज करनी पड़ेगी। अगर आपके पास है तो ठीक है, वैसे अदरवाइज वो आपको ऑफलाइन या ऑनलाइन मार्केट में मिल जाता है। और जो इसका जो ऑडियो है वो स्टीरियो सोनिक है, और इसको सिनेमैटिक सराउंड साउंड भी है इसमें, जो इसमें बताया गया है इसके वेबसाइट पे। और इसमें जो इसका जो ब्लूटूथ वर्जन है वो 5.0 है, जो ये सपोर्ट करता है ब्लूटूथ वर्जन। और इसमें इंडिकेटर लाइट्स दे रखी है,
जैसे अगर आप ब्लूटूथ पे कनेक्ट करेंगे तो हमेशा की तरह ब्लू लाइट, ऑक्स पे करेंगे तो ग्रीन लाइट, यूएसबी पे करेंगे तो पिंक लाइट, और ऑप्टिकल पे करेंगे तो ऑरेंज लाइट। और इसको जो कंट्रोलिंग वाला जो है वो यहाँ पे बटन्स दे रखे हैं। ये मोड बटन है जिससे आप चेंज करेंगे यूएसबी या ऑक्स जो भी आपको पोर्ट पे करना है। प्लस प्लस और माइनस का बटन दे रखा है और ऑन ऑफ का बटन दे रखा है जिससे इसको पावर ऑन ऑफ कर सकते हैं। और ये आपको अगर ये आप लगाते हैं अपने घर पे तो ये आपको होम थिएटर की कमी महसूस नहीं करेगा क्योंकि ये काफ़ी पावरफुल है। और ये जो इसको आप वॉल माउंट भी कर सकते हैं जो इसके जैसे दे रखे थे ये। और इसका बस एक ड्रॉबैक ये है कि इसमें कोई भी वाटर प्रूफ नहीं है और न स्प्लैश प्रूफ है, कोई भी आईपी रेटिंग नहीं दे रखी है। और इसमें मेरा जो पर्सनल ओपिनियन ये है कि इसमें ये जो इस साइड जो है इधर अगर ये थोड़ी अगर लाइट मतलब थोड़ी मल्टीपल लाइट्स देते हैं जैसे वैसे अगर दिया होता तो थोड़ा अच्छा लगता, क्योंकि नॉर्मली अगर पार्टी वार्टी होती है तो थोड़ा वो अच्छा लगता है कि कुछ लाइट्स वाइट्स हो तो। क्योंकि हम नॉर्मली अपने एलईडी टीवी पे कुछ कुछ जगह को कोई कोई होते हैं जो साइडों में लाइट्स लगाते हैं तो उसकी जगह पे ये भी अच्छा लगता। इसका जो प्राइस रेंज है वो 35 to 3700 के आसपास आपको मिल जाएगा। पर अभी जिस टाइम मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस टाइम अभी आपको खाली ये पोर्ट्रॉनिक्स के ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। और बाकी ऑफलाइन मार्केट में तो मिल ही जाएगा, हो सकता है आने वाले टाइम पे बाकी अदर वेबसाइट्स पे आने स्टार्ट हो जाएंगे। और इसका जो प्राइस रेट है जो एमआरपी रेट है आपको पता है कितना है? 6999। तो ये देखिए काफ़ी सस्ता, मतलब 50 to 60% डिस्काउंट है। और कोई प्रोडक्ट देगा ये? और दूसरा ये कि इसके अलावा आपको और क्या सस्ता मिलेगा पता है? लाइक और सब्सक्राइब करना। अगर आप ये करेंगे तो मेरे को और मोटिवेशन मिलेगा और मैं और अच्छे अच्छे वीडियोस लाता रहूँगा आपके लिए। थैंक यू।